ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। அழகான என்னுடைய இரு கண்களுக்கு மத்தியில் ஜொலிக்கக்கூடிய ஆத்மாவாக இருந்து பரந்தாமத்தில் உள்ள அமர பாபாவை நான் ஆவாகனம் செய்து கொண்டிருக்கின்றேன். பரந்தாமத்திலிருந்து எனக்கு சர்வ சக்திகள் எனக்கு கொடுத்து கொண்டிருக்கின்றார். என்னுடைய உடல் முழுவதும் இப்பொழுது அமர பாபாவுடைய சக்திகள் பரவிக்கொண்டே இருக்கின்றது. என்னுடைய உடம்பில் இருக்கக்கூடிய நோய்கள் இப்பொழுது இந்த பூமிக்கு அடியில் சென்று கொண்டே இருக்கின்றது. இப்பொழுது என்னுடைய ஆத்மா என்னுடைய உடல் லேசான தன்மை அனுபவம் செய்து கொண்டிருக்கின்றேன். அனுபவம் செய்து கொண்டே இப்பொழுது நான் மெது மெதுவாக என்னுடைய பௌதிக உடலை விட்டு விலகி சென்று கொண்டிருக்கின்றேன். ஆஹா, அசிறுதியாக வெளியே போய் கொண்டிருக்கின்றேன். அமர கதை சொல்லக்கூடிய அந்த இடத்தில் நான் அற்புதமாக நான் அமரபாபா கொடுத்த சக்திகளை இந்த உலகம் முழுவதற்கும் இயற்கைகளுக்கும் நான் கொடுத்து கொண்டிருக்கின்றேன். எல்லோரும் அந்த மன வேதனையிலிருந்து அவர்கள் விடுபடுகின்றார்கள், துக்கத்திலிருந்து விடுபட்டு கொண்டிருக்கின்றார்கள். எல்லா நாடுகளுக்கும் இப்பொழுது சர்வ சக்திகளை கொடுத்து கொண்டிருக்கின்றேன். இப்படியாக நான் கொடுத்து கொண்டே இருக்கும் பொழுது அமர பாபாவும் பிதாஸ்தியும் சரி மம்மா அவர்கள் மூவரும் என்னுடைய கையை பிடித்து கொண்டு அழகான அந்த அமர கதை சொல்லக்கூடிய அந்த இடத்தில் என்னை அமர வைத்து மூவரும் எனக்கு அமர பவ என்ற வரதானத்தை கொடுத்து கொண்டே எனக்கு அவருடைய கண்களிலிருந்து திருஷ்டி கொடுத்து கொண்டிருக்கின்றார்கள். இப்படியாக அனுபவம் செய்து கொண்டே அமர பாபா புன்னகையோடு சிரித்து கொண்டு அந்த ஆயிரம் தாமரை மலர் மீது அமர்ந்து கொண்டு, குழந்தையே, மம்மாவை பற்றி அற்புதமான அந்த அனுபவங்களை நான் உனக்கு சொல்லிக் கொண்டிருக்கின்றேன். அதனால்தான் மம்மா ஒரு பொழுதும் சரி அமர பாபா கொடுத்திருக்கக்கூடிய இந்த சங்கமுகத்தில் அந்த ஸ்தீமத்தில் தன்னுடைய மன வழியை கடைசி வரையில் கலப்படம் செய்யாமல் இருந்தார். இது என்னுடைய கருத்து, நான் இப்படி நினைக்கின்றேன் என்று இதோ நிற்கின்றாரே மம்மா அவர்கள் ஒரு பொழுதும் சொன்னதும் கிடையாது. ஆனால் பாபா இதை கூறியிருக்கின்றார், பாபா இதை புரிய வைத்திருக்கின்றார். இதுபோல அதை கூறும் பொழுதும் சரி மம்மா அவர்கள் ரசனையுடன் சரி ஒவ்வொருவருக்கும் சரி எளிதாக புரிந்துவிடும். அதனால்தான் பாபா எந்த ரகசியத்துடன் சரி புரிய வைத்திருக்கின்றார். இதுபோல மம்மாவிற்கு சமமாக நீ என்ன செய்ய வேண்டாம், ஒவ்வொரு அடியிலும் சரி ஸ்டீமத் படி எடுத்து வைக்க வேண்டும். நீ முரளி படித்தாலும் சரி மகா வாக்கியங்களை படித்தாலும் சரி என்ன செய்ய வேண்டும், இது பாபா இப்படி சொன்னார், பாபா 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 இந்த வார்த்தை வெளிப்பட வேண்டும். அதனால்தான் மம்மா இந்த யக்கியத்தில் தனக்காக எந்த ஆசையும் வைத்துக் கொள்வதும் கிடையாது, வைத்துக் கொள்ளவில்லை. தந்தை கொடுத்த அந்த பொக்கிஷங்களினால் சதா சம்பன்னமாக இருந்தார். அதனால்தான் அவர் என்ன ஆனார், காமதேனு ஆகிவிட்டார். அனைவருடைய மன ஆசைகளும் சரி பூர்த்தி செய்யக்கூடிய என்ன ஆகிவிட்டார், காமதேனு என்ற தாயாக ஆகிவிட்டார் உலகத்திற்கே. அதனால்தான் நீ என்ன செய்ய வேண்டும், அமர பாபா கொடுத்திருக்கக்கூடிய அந்த பொக்கிஷங்களினால் நீ நிறைத்து கொண்டு என்ன கொண்டு வர வேண்டும், அமர உலகத்தினுடைய அந்த ராயல் சம்ஸ்காரத்தை நீ கொண்டு வர வேண்டும், நடைமுறையில் தாரணம் செய்ய வேண்டும். ஒரு பொழுதும் சரி யாரிடத்திலும் சரி எவரிடத்திலும் சரி மம்மாவை போல் எந்த ஆசையும் நீ வைக்கக்கூடாது, தானாக எல்லாம் நிறைவேறும். அதனால்தான் மம்மா அவர்கள் அனைவர் மீதும் சரி சுப சிந்தனையாளராகவே இருந்து ஒருபொழுதும் சரி தன்னுடைய மனதில் இவர் மாறவே மாட்டார் என்று நினைத்ததே கிடையாது. இதுபோல நீ கொண்டு வருவாயா என்னுடைய அமர குழந்தையே அப்படின்று அற்புதமான எனக்கு அந்த அனுபவங்களை எனக்கு அமர பாபா சொல்லிக்கொண்டே பிரம்ம பாபாவினை பார்த்து கொண்டிருக்கின்றேன், மம்மாவை பார்த்து கொண்டிருக்கின்றேன். ஆஹா, என்ன அற்புதமான ஆன்மீக கூட்டத்தை நான் ரசித்துக் கொண்டிருக்கின்றேன் அமர குழந்தையே. அதனால்தான் இந்த பிராமணத்தினுடைய குழுவில் பலவிதமான
சம்ஸ்காரங்களுடைய குழந்தைகள் இருக்கின்றார்கள். அவர்களை நீ புரிந்து கொண்டு அவர்களிடமிருந்து நீ உதவி பெற்றும் சரி, அம்மா எப்படி உதவி பெற்றார் அதுபோல் நீயும் உதவி பெற்று அவர்களையும் சரி ஒத்துழைக்கக்கூடிய சகஜ யோகியாக மாற்ற வேண்டும். அதன் கூடவே சகயோகியாக மாற்றினார் அம்மா அவர்கள், அதுபோல் நீயும் மாற்ற வேண்டும் இந்த கடைசி சமயத்தில். அதனால் எந்த அளவிற்கு அவர்களை உன்னால் அரவணைக்க முடியுமோ அந்த அளவிற்கு ஈடுகொடுத்து அம்மா அவர்கள் நடத்தி சென்றார். அதுபோல் உன்னால் முடியுமா என்னுடைய அமர குழந்தையே அப்படி என்று அற்புதமாக அந்த ஆன்மீக ரகசியங்களை எனக்கு தெளிவாக சொல்லி புரிய வைத்து விட்டார். அதனால் ஒருபோதும் நம்பிக்கை இழக்கவில்லை அவர். ஒவ்வொருவருடைய குறை ஒவ்வொருடைய நிறைகளை கண்டறிந்து அவர்களை உதவியாளராக்கிவிட்டார். சில பிராமண குழந்தைகள் உடலாலும் சரி, சிலர் மனதாலும் சரி, சிலர் பொருளாலும் சரி உதவியாளராக்க உன்னால் முடியும். அனைவருக்கும் நன்மை ஏற்பட வேண்டும் என்பதே மம்மாவுடைய ஒரு குறிக்கோளாக இருந்தது. அதனால்தான் மாதேஸ்வரி அவர்களிடம் நிறைய பேர் கேள்வி கேட்டார்கள், இந்த அளவிற்கு உன்னால் எப்படி இந்த உயர்ந்த சிரேஷ்டமான நிலையை நீ அடைந்தாய் அப்படின்ட்டு நிறைய பேர் கேள்வி கேட்டார்கள். எப்படி உன்னால் கவனம் செலுத்த முடிகிறது? அதற்கு நிற்கின்றாரே மம்மா அவர்கள் முக்கியமாக மூன்று விஷயங்களை அடிக்கடி சொல்லுதுண்டு. ஒன்று, அமர பாபாவின் மீது, பிரம்ம பாபாவின் மீது சதா அசைக்க முடியாத உறுதியான நம்பிக்கை இருந்தது அப்படின்னு பதில் சொல்வதுண்டு. இரண்டாவது முக்கியமான, மம்மாவுடைய சிகரம் தொட்ட அந்த உயர்ந்த அறிவர்களை கேள், மம்மா அவர்கள் சொல்வதுண்டு, நான் ஒருபொழுதும் அமர பாபாவுடைய முரளியை தவறவிடுவது கிடையாது. ஈஸ்வரிய ஞானம் படித்தால் எவ்வளவுதான் முனைப்புடன் சரி பிற செயல்கள் இருந்தாலும் சரி இடையில் நேரம் ஒதுக்கி அவசியம் படிப்பேன், சிந்தனை செய்வேன். ஆஹா, அற்புதமான இரண்டாவது விஷயத்தை மம்மா அவருடைய அனுபவத்தை எனக்கு சொல்லி புரிய வைத்து விட்டார். மூன்றாவது விஷயத்தை கேள், என்னுடைய அமர குழந்தையே, மம்மா அவர்கள் எப்படிப்பட்ட இன்னல்கள் இருந்தாலும் சரி ஒருபொழுது அழுதது கிடையாது. இந்த யக்னத்தில் சுபாவம் அந்த பழைய சம்ஸ்காரத்தினுடைய காரணத்தினால் எத்தனையோ எத்தனையோ தடைகள் வந்திருந்தது. இருந்தாலும் மனதாலும் சரி கண்களாலும் சரி ஒருபொழுதும் அம்மா அழுதது கிடையாது. காரணம், அழுவதால் பொறுமை சக்தி குறைந்தே போய்விடும். இதுபோல அம்மா அவர்கள் மூன்று முக்கியமான விஷயங்களை சொல்லி மற்றவர்களுக்கு புரிய வைப்பதுண்டு கேட்டார்கள். அதனால்தான் அம்மா அவர்கள் எப்பொழுதும் சரி சேவை நிலையங்களுக்கு தன்னுடைய சொல்லால் சொற்பொழிவாற்றுவதுண்டு. அங்கெல்லாம் என்ன நடக்குமோ அன்பளிப்பாக எதை கொடுப்பார் தெரியுமா? எத்தனையோ பொருட்கள் அங்கு வரும், கொடுப்பார்கள். அதையெல்லாம் அவர் தனக்கு பயன்படுத்திய கிடையாது, அதை பிறருக்கு உபயோகப்படுத்துவதும் கிடையாது. நேராக அதை கொண்டு நம்முடைய பக்கத்தில் இருக்கின்றாரே யக்னத்தினுடைய கருவி பிரம்மபாபாவிடம் அர்ப்பணம் செய்து விடுவார். அதனால்தான் மம்மாவுடைய சுபாவம் மம்மாவுடைய குணமும் சரி கடல் போன்றிருந்தது. ஒருபொழுது எவருடைய தவறுகளும் சரி யாராவது மம்மாவிட கொண்டு வரும்பொழுது அந்த விஷயங்கள் கடல் போன்று தன்னிடமே உள்ளடக்கி விடுவார் மம்மா அவர்கள். இதுபோல் நீ கொண்டு வர முடியுமா? யாராவது அந்த விஷயங்கள் சொன்னால் நீ பரப்புவாயா? பரப்பக்கூடாது, உள்ளடக்கி கொள்ள வேண்டும். அதனால்தான் இந்த யக்ஞத்தில் குழந்தைகள் ஏதோ ஒன்று விஷயம் கொண்டு வந்தாலும் சரி மீண்டும் அவர்களுக்கே புரிய வைத்து அனுப்புவார் அம்மா அவர்கள். அதனால்தான் அவருடைய விஷயத்தை வேறு யாருக்கும் கூற மாட்டார். கடைசி வரையில் நடந்தது நடைவில் கொண்டு வந்தார். அப்படி அன்போடு புரிய வைத்து, புரிந்து கொள்ளவில்லை என்றால் நான் உங்களுக்கு தாயாக இருக்கிறேன், இதயம் நீங்கள் நினைவு வையுங்கள் அப்படின்று அன்பாக புரிய வைத்து விடுவார் நம்முடைய ஜெகத் மாதா. அதனால்தான் எப்பொழுதும் சரி மாதேஸ்வரி அவர்களிடம் மூன்று ரூபம் தெளிவாக தென்பட்டது. எந்த மூன்று ரூபம்? எப்பொழுதும் சரஸ்வதி என்ற ரூபத்தில் இருப்பார், அதாவது வித்யா தேவியாக இருப்பார்.
ஞானதானம் வழங்குவதில் லக்ஷ்மியாக இருப்பார். அசுர எண்ணங்களை சம்ஹாரம் செய்வதில் துர்காவாக இருப்பார். இதுபோல திருமூர்த்தி சுரூபதாரியாக இருப்பார். அதனால்தான் மம்மா அவர்கள் ஜெகதம்பா இந்த பூமியில் வந்து சென்றிருக்கிறார் என்பது இதன் மூலம் புரிந்து கொள்ளலாம். அதனால்தான் கல்கத்தாவில் பூஜை இன்று வரை நடைபெறுகிறது காளிக்கு. புரிந்ததா அப்படி என்று? ஆனால் நீ புரிந்து கொண்டு இதை வாழ்வில் நீ கொண்டு வர வேண்டும். புரிந்ததா அப்படி என்று? அமரபாபா, மம்மா அவர்கள், பிதாஸ்டி அவர்கள் மூவரும் எனக்கு அற்புதமாக திருஷ்டி கொடுத்து கொண்டு, புரிந்ததா என்னுடைய அமர குழந்தையே? யார் விஷயங்கள் சொன்னாலும் நீ யாரிடம் பரப்பக்கூடாது, உள்ளடக்கி கொள்ள வேண்டும் அப்படின்று மம்மாவுடைய ஒளிநாடாவை கேள் அப்படின்று அவர்கள் மூவரும் அங்கிருந்து பறந்து விட்டார்கள். அமரபாபா என்ற வரதானத்தை நான் வாங்கியே விட்டேன். तुमात सहायक स्वामी सखा तुम ही सबके रखवारे हो जिसका कोई आधार नहीं उसके तुम एक सहारे हो तुमात सहायक स्वामी सखा तुम ही सबके हमारा कल्प कल्पांतर का अधिकार तो आपके पास मुदा हुआ है। अपन अभी ऐसे कहेंगे कि ये अधिकार हमारे सिवाय और कोई ले नहीं सकता है। ये अपना पार्ट, ये अभी पार्ट सिद्ध होता है, जो जो उसमें आते जाते हैं और तो दृढ़ता से लगते जा रहे हैं तो जानते हैं कि ये कल्प पहले वाला वही है और अपना बाप से अधिकार लेने वाला ले रहे हैं। तो अपन जानते हैं कि अपना सुख का अधिकार, जो बाप के पास पूर्ण सुख है, वो सुखदाता जिसलिए गाया हुआ है वो हमारा अधिकार है और हम कलप कलप बाप से अपना ये अधिकार लेने के लिए कलप कलप अपन ही आते हैं लेने के लिए। ये सुख का अधिकार और कोई ले नहीं सकते। इसमें कोई कहे क्यों सिर्फ यहाँ ही
या भारत से ही क्यों या दूसरे धर्म वाले क्यों ना, तो ये तो अभी अपन जानते हैं। जो अगर दूसरे धर्म में भी हो कोई कहे कि क्रिश्चियन से क्यों नहीं, बुद्धिज्म से क्यों नहीं, वो क्यों नहीं अधिकार लेते, या कहीं यहाँ विचार देते नहीं कि भी वारी वारी होनी चाहिए, कभी दूसरे धर्म वाले ले कभी दूसरे धर्म, क्यों एक ही क्यों है, अभी दूसरे दूसरे की तो नहीं है, ये तो फिर ड्रामा है जिसको अपने समय पर आप पूरा होकर करके फिर हूबहू रिपीट होना है। इसीलिए ये अपना ही अधिकार है। अगर कोई का भी क्वेश्चन हो तो अच्छा क्वेश्चन क्यों, फिर भी यही आएगा कि क्यों वो, और बदली भी नहीं होने की बात है कि एक वाली क्रिश्चियन ले गए, दूसरे वाली बुद्धिज्म ले गए, तीसरे वाली ये हिंदू ले गए या फलाने ले गए, ऐसे भी नहीं है। ये तो ड्रामा है, इनको तो आज जैसा शुरू हुआ है फिर पूरा होकर करके फिर शुरू होगा तो वही होगा ना, ऐसे तो नहीं फिर शुरू दूसरे से होगा। ये तो बना बनाया है, इसीलिए ही गाया हुआ है बनी बनाई बन रही, अब कुछ बननी ना, क्या नहीं बनना है, यही जो कि बना हुआ है तो उसमें फिर कोई ऐसा फर्क नहीं पड़ सकता। तो कहाँ से शुरू हुआ, किससे शुरू हुआ, तो वो शुरुआत और एंड, एंड होकर तो उसमें फर्क है शुरुआत और एंड में, लेकिन एंड होकर करके फिर शुरुआत होगी तो वही होगी, उसमें फिर कोई फर्क नहीं हो सकता है। बाकी खेल को चलने में शुरू कैसे हुआ, फिर शुरू होते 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 चलते चलते फिर इसका अंत कैसे होता है, ये पूरा खेल कैसे होता है, वो अभी सब देख रहे हैं। अब सब देखो है टच अभी आ चुकी है, बाकी भी जो आने के हो गए हाँ थोड़े बहुत वो तो आ चले, लेकिन मुख्य मुख्य पाठधारी अभी स्टेज पर स्थित है। यादव भी है, कौरव भी है, इधर पांडव भी है, परमात्मा भी उपस्थित है। हाँ तो यही अभी यहाँ सब जो मुख्य पाठधारी अभी अपने मुख्य पाठ में अभी कैसे चल रहे हैं, उनका ये पाठ अदा हो रहा है, ये फिर खेल अंतिम है। ये सीन अभी, ये सीन का भी बाकी थोड़ा टुकड़ा है पर्दा बाकी है, ये भी आके चल कर कर करके आ वो भी अपना पर्दा पूरा होगा, फिर ये खेल समाप्त होगा। फिर जैसे वो एक ही राज एक ही धर्म और एक ही संसार में देवी देवताओं का धर्म का पूर्ण सुख का जो है वो पर अधिकार लेते चलते रही। तो ये तो अभी सारा चक्कर है नहीं बुद्धि में, स्व दर्शन चक्कर कहो या स्व को अभी नॉलेज है सारे अपने आज से लेकर के अंत तक के हमारा खेल कहाँ से शुरू हुआ और कहाँ भी पूरा होता है, ये पूरा होता करके फिर ऐसा। तो ये तो कई बार ऐसे अपना हुआ है और यही हूबहू इसी तरीके से आज की भी जो सीन है आज भी जैसे कोई मानेगा ये फूल हूबहू वही कलप पहले की सदृश है, इसी तरह से इस तरह से ये एक सेकंड अभी जो मिनट था चल रहा है ये इसी तरीके से सब जिसका सुर जहाँ है जिसकी जैसी है जैसे है सब जो हूबहू है ये चल रहा है। यही एक वंडरफुल बात है और बहुतों के बुद्धि में ये बात आए तो बहुत अच्छी तरह से आए, नहीं आए तो बहुत इसमें संशय बुद्धि भी हो जाती है। ये बात कहीं के बुद्धि में कि ये ड्रामा बना बनाया है और किस तरह से बना बनाया है, ऐसे नहीं है कि बना बनाया कोई फर्क से बना बनाया है, जो सीन ड्रामा मीन्स जो सीन जो है जिसी तरह से है, देखो नाटक में भी जो शूट किया हुआ है जो सीन आएगी फिर रिपीट होगी तो वो सीन उसी टाइम की वैसे ही रिपीट होगी, इसी तरह से ये भी सीन हूबहू जो कलप पहले चली है वो चली है। हा? अभी हमारा आना आप लोगों का यहाँ आना जो जो बैठे हो जिस तरह से बैठे हो ये हूबहू वही, और इसका 5000 बरस का अंदाजा है और उस अंदाजे के अनुसार ये सब ऐसा ही रिपीट होता चलता है। तो देखो ये कितना बुद्धि में स्थित और घड़ी हर वक्त ये बुद्धि में स्थित रहना है कि ये ड्रामा जो हुआ थी ये ड्रामा है, इसीलिए इनका भी हमारे ध्यान में इतना होना चाहिए जैसे परमात्मा की याद वैसे साथ साथ जो हमारी एक्टिविटी एक्शन है, क्योंकि कर्म भी तो है ना, कर्म क्षेत्र भी तो है ना, तो परमात्मा और फिर परमात्मा ये कर्म क्षेत्र भी जो है ये कर्मों का भी जो सारा चलता है ये भी हूबहू रिपीट होता ही चलता है, इसमें जरा फर्क नहीं पड़ सकता है, जो चला हुआ है वो चलता ही है और चलते रहेंगे।
इसी तरह से जानते और समझते उसी दम उसी घड़ी चलते रहे तो कभी कोई बात का हिर्ख शोक मान अपमान ये सभी बातों की जो आ उलझने आती है नी अनेक प्रकार की आते हैं नी कई बातें ये हुआ क्यों हुआ ऐसा हुआ क्यों हुआ क्यों क्या ये सब उड़ जाता है। क्यों और क्या और कैसे ये सब क्वेश्चन जो है ना वो हट जाते हैं। ये तब हटते हैं जब ये बुद्धि में धारणा स्थिरता की बैठ जाए। ये हुआ यही था ड्रामा जो हुआ ना यही ड्रामा था भले हम जानते नहीं है। अगर जानते तो फिर ड्रामा कैसे मजा ही कैसे आ गया पहले से ही पता हो तो फिर तो कोई मजा नहीं। ड्रामा है देखते चलते हैं जो होता है बस उसी को ही समझना है कि यही ड्रामा है। ऐसी अगर स्थिति से कोई चलते रहे और अपनी धारणाओं को बनाते रहे तो कभी कोई बात की क्या भी हो जाए ना हा? कैसी भी भारी बात हो जाए ना तो कभी कोई बात में हिलेंगे नहीं तो समझेंगे अच्छा अभी अचानक कुछ हो जाता है कोई ऐसी बात कहा क्या हो गया नहीं वो समझते यू ही तो ड्रामा था। बस इसी तरह से अगर पकड़ते चले ना तो फिर किसी बात का हिलना या मूंझना या कोई बात में या संशय में आना या किसी बात की भी कोई उलझन चली आए ऐसी ऐसी बातें कुछ हो नहीं सकती। ये सब होती हैं तब होती हैं जब हम इसी चीज को भूल जाते हैं। तो ये भी एक बात भारी पॉइंट है बाप की याद और साथ साथ फिर यही जो हमारा चक्कर भी है तो चक्कर का भी बना बनाया कैसे है जो बाप ने पैर कर करके समझाया है कि मेरा भी मूड है मैं भी बंधा हुआ हूँ मैं चाहो मैंने यहाँ फर्क डाल दूं कुछ अच्छा इस बारी नहीं आता हूँ ऐसे ही कुछ कर लेता हूँ या कोई और तरीके का जैसे किया हुआ है जैसे ड्रामा में है वैसे ही करना है इसमें कोई फर्क पड़ नहीं सकता। इसीलिए मैं भी बंधा हुआ हूँ मैं भी कुछ उसमें कर नहीं सकता हूँ। इसमें सर्वशक्तिवान होते उनका मतलब ये नहीं कि परमात्मा सर्वशक्तिवान है क्यों नहीं कुछ कर लेता है। वो कहते मैं भी ड्रामा में बंधा मुझे भी आना है मैं चाहूँ मैं ना आऊँ मैं कुछ ऐसे ही बस चला लूं नहीं कुछ नहीं मुझे भी आना ही है मेरा जैसा पार्ट है। तो अगर इस चीज को कोई अच्छी तरह से समझ ले ना कि मेरा जैसा पार्ट है और जिस तरह से है वो ऐसे ही चलता है तो इसी में कोई फर्क की बात नहीं है। लेकिन हाँ ये जानते भी फिर अपना पुशारत भी चलाना ऐसे नहीं है कि मेरे यहाँ भाग्य में होगा ड्रामा में होगा कहीं फिर उल्टे एडवांटेज ले लेते हैं नहीं तो ऐसे भी बहुत है जो इसी बातों को उल्टा भी उठा लेते हैं। तो इसीलिए उल्टा उठाने के कारण इसमें मुझ पड़ते हैं कि अच्छा भाग्य में होगा कहते हैं नहीं ड्रामा में होगा किस्मत में होगा जैसे भक्ति मार्ग में भी कहते हैं कि किस्मत में होगा पर ऐसे ही बातों में ठहर जाते हैं। लेकिन ठहरने की नहीं है ये जानते भी पुरुषार्थ ऐसे करते हैं जैसे कि करके ही पाना है बिना किए काम नहीं चलेगा। तो करना ऐसा है कि बिना किए काम नहीं चलेगा लेकिन जानते हैं कि काम को भी कैसे चलना है। लेकिन पुरुषार्थ तो जरूर है ना पहले पुरुषार्थ इसीलिए पहले पुरुषार्थ पीछे प्रारब्ध ऐसे नहीं है कि यहाँ बना बनाया में जो बना पड़ा होगा या प्रारब्ध में जो होगा वैसा पुरुषार्थ चलेगा ये तो फिर उल्टी गाड़ी हो जाएगी तो उल्टा भी फिरेगा चक्कर उल्टा फिरेगा तो उल्टा होगा तो क्या होगा खत्म होते जाएंगे है? नहीं ये सीधा चक्कर को भी तो सीधा चलाना है नहीं तो चक्कर चलाने का भी पूरा पूरा नॉलेज चाहिए नहीं तो कई उल्टे चला लेती है पहले प्रारब्ध पीछे पुरुषार्थ उल्टी गाड़ी हो गई नहीं ना आगे घोड़ा होना चाहिए गाड़ी पीछे है ऐसे नहीं है कि पहले गाड़ी रखे पीछे तो उल्टी हो जाएंगी तो एक्सीडेंट हो जाते हैं ऐसे बहुतों के एक्सीडेंट हो जाते हैं क्योंकि उल्टे चलाते हैं नहीं। फिर किस्मत भाग्य या तकदीर या ड्रामा इन्हीं के ऊपर फिर बैठ जाती है नहीं। तो ये सारी चीजों को बहुत अच्छी तरह से भले पहले पुरुषार्थ पीछे प्रारब्ध ये समझते अपने पुरुषार्थ को आगे करते चलिए। तो जितना जितना इस राजों को समझेंगे उतना उतना पुरुषार्थ को और ही तेजी आएगी। ऐसे नहीं पुरुषार्थ ठंडा पड़ेगा भाग्य के ऊपर बैठ जाएगा या ड्रामा के ऊपर बैठ जाएगा नहीं पुरुषार्थ करेंगे थोड़ी तो नींद है ना उसी से हमको नींद का पता लगेगा कि हमारी नींद क्या है जो हम पुरुषार्थ करते हैं और इसी को पाते हैं तो वही हमारी नींद है। तो नींद को देखने के लिए भी पुरुषार्थ चाहिए ना
बिना पुरुषार्थ ऐसे बैठ जाए तो फिर कुछ काम नहीं होगा। तो ये है एक पॉइंट जिसको भी बहुत अच्छी तरह से अपनी धारणा में प्रैक्टिकल लगाना है। ये खाली ऐसी भी नहीं है, खाली बुद्धि में रखने की बात है। हर वक्त जैसे बाप की याद है, उसके साथ साथ ये हमारे एक्शन की भी, कर्मों की भी, जो ये सारा चलता है, उन्हीं को भी इसी तरीके से जानते कि ये भी हमारा ड्रामा में किस तरह से कैसे उसमें हमें क्या करना है। वो अपना बुद्धि जो मिली है, समझ भी है नहीं साथ में, ऐसे थोड़ी है कि नहीं जो किस्मत में होगा, किस्मत होती तो बुद्धि नहीं होनी चाहिए, तो समझ काय के लिए है। तो नहीं, समझ से काम लेना है, और समझ देने वाला भी तो देखो समझ देने लिए आए है नहीं। हमारी बुद्धि भी अभी तमोप्रधान हो गई है, इसलिए वो बुद्धि नहीं जान सके, तो बुद्धिमानों की बुद्धि अभी आकर करके बुद्धि दे रहा है, तो बुद्धि की जरूरत है ना, समझने की भी तो बातें है ना। तो खाली किस्मत अथवा ड्रामा या कोई सी बात के ऊपर तो नहीं बैठ जाने की बात है। तो ये सारी चीजें हैं जिसको बहुत अच्छी तरह से समझते और अपने पुरुषार्थ को भी इसी तरीके से आगे करने का यत्न करते रहना, तो फिर कभी कोई ऐसी बातों में मूंझेंगे नहीं, और कोई उलझन, कोई दुख, कोई अशांति या कभी किसी बातों से यहाँ मुरझाएश, हाँ, ये सभी चीजें होंगी नहीं। ये है मुख्य मुख्य बातें जो बुद्धि में अगर हर वक्त कोई रखे तो अपनी धारणाओं में बहुत स्थित रहे और स्थिर रहे, और कभी कोई बात किया तो आएगी नहीं उलझने। तो ये अभी है, अब उलझनों से पार करने वाला बाप आया है नहीं, तो इसीलिए वो कहते हैं मैं नॉलेज भी उसी मतलब का देता हूँ जिसने तुम्हारी प्रैक्टिकल कर्मों में बल लावे तुमको। बाकी बातों से तो तुम्हारा मतलब ही नहीं है, जिस बातों से मतलब है, जिस बातों से तुम्हारे कर्मों को बल मिले, वो ही बैठ कर करके मैं नॉलेज समझाता हूँ। देखो परमात्मा का भी परिचय क्यों जानना जरूरी है, क्योंकि उनको जानने से ही तुम उसको याद कर सकेंगे, और तभी तुम याद करेंगे, तभी तुमको शक्ति मिलेंगी। तो ये जो जो जरूरी बातें मैं समझाता ही वो ज्ञान हूँ जिसमें तुम्हारे कर्मों में बल आ, बाकी बातों से तो कोई मतलब ही नहीं। ये क्या होगा, कैसे होगा, बाप कहते जो जरूरत की बातें हैं वो मैं समझा रहा, बाकी भी जो जरूरत की होंगी तुम्हारे कर्मों में बल देने की बात होंगी वो मैं समझाता जाऊंगा, इसीलिए तुम्हें फिक्र उसका नहीं करना है। तुम्हें तो जो बल मिलता जा रहा है वो अपने कर्मों में लगाते जाओ, धारण करते जाओ। बाकी बातों में मुझे ये है तो भला ऐसे कैसे होगा, ये है तो ऐसे कैसे होगा, उसी सी बातों में कहीं मूझते है ना, तो मूझने की बातें नहीं। हमारे कर्म में हमको बल लाना है, और इसी नॉलेज का भी मतलब यही है, इसीलिए बाप कहते हैं कि इस नॉलेज को अच्छी तरह से अपने कर्मों में लगाते और अपने बल को अच्छी तरह से धारण करते चले। तो ये है बाप के द्वारा सभी वर्षा मिलता है ज्ञान का, हाँ, इसके बल से फिर हम अपना सदा प्रलभन सुख की पाते चलेंगे। आधार तो सारा इसी के ऊपर है नहीं, कर्म के ऊपर। अभी अपने कर्मों में ही सारा बल भरना। ये ज्ञान का मतलब क्या है, इतना जो सारा दिन सुनते हो, रोज सुनते हो, उनका मतलब क्या है, इसी का यही है कि हम अपने कर्मों में बल कैसे लाए और उसी कर्मों में अपने को ठीक रस्ते चलना ही। बनते तो हम कर्मों से नहीं, बिगड़ते भी कर्मों से हैं, बनते भी कर्मों से। तो अभी हमको बिगड़े है तो बनाना है, बिगड़ी को कैसे बनाना है उसका भी तरकीब अच्छी तरह से बाप ने समझाई है। समझाई तो जरूर उसने है नहीं, ऐसे कहेंगे हमारे पास समझ थोड़ी थी, समझाई उसने है और वो ही जानता है, और वो कहते हैं बल भी तो मैं ही दूंगा ना, ऐसे थोड़ी समझाऊंगा मैं, बल यहाँ दूसरे देंगे या मैं ऐसी चीजों के यहाँ नीचे आता ही नहीं हूँ, बल मेरे पास है तो शक्ति भी तो मेरे से आ, मेन पावर हाउस तो मैं हूँ ना, तो मेरे से ही पावर लेनी है, तो पावर भी लेनी उनसे है और ज्ञान भी मिलना उससे। तो ज्ञान दाता, हाँ, और अपने योग से उसमें बल भरने का दाता भी, अथवा जिसको गति सदगति दाता को, सदगति का मतलब ही क्या है, हमारे कर्म का जो ये पांचों विकारों के बंधन में फंसे हैं उसी बंधन से निकाल कर करके गति सदगति देना, तो ये बल देना ये भी तो उसका ही काम हुआ ना, इसीलिए उस बाप से अपना पूरा पूरा बल लेने के लिए पूरा पुरुषार्थ रखते रहना। अच्छा, सब फिर राजी खुशी में हो,
राजी खुशी तो आप पूछना ही है, इस दुनिया में पूछना पड़ता है, सतयुग में नहीं पूछेंगे राजी खुशी हो, वहाँ कुछ ना राजी ना खुशी है ही नहीं। या ये चीज ही नहीं है तो पूछने की कोई आ, यहाँ तो रवाज है नहीं कि कैसे राजी खुशी में हो, हाँ ठीक हो पूछना होता है, क्योंकि यहाँ ना ठीक है तो पूछना होता है, वहाँ ना ठीक की बात ही नहीं है तो पूछने की भी नहीं है, न रूहानी न जिस्मानी दोनों तरह से नहीं है, वहाँ हर तरह से यहाँ तन दृष्ट मन दृष्ट सब दृष्ट है ना, इसीलिए वो प्रालब्ध कंप्लीट है, तो वहाँ तो ये क्वेश्चन पूछने ही नहीं पड़ती है, या पूछना पड़ता है क्योंकि है। तो अभी यहाँ बाप से जो अपना वर्षा मिलता रहता है, हक मिलता रहता है, उसको लेके और अपना पुरुषार्थ आगे करते चलो, बाकी तो हाँ नॉलेज बहुत क्लियर है और बहुत सरल भी है, जबकि हाँ बाप कहते हैं कि मैं समर्थ हूँ ना, और मैं तुम्हारे सभी पापों को, सभी माना सभी जन्मों के पापों को बैठ कर करके जगत कराने का बल देता हूँ, फिर तो कोई बात ही नहीं रही, इसीलिए यही सर्वशक्तिवान के द्वारा अभी बल मिलता है। तो कहते कोई भी हो तो कोई भी बातों का संकोच रख कर करके नहीं, लेकिन अभी अपने पुरुषार्थ में आगे बढ़ो, अभी जो मिल रहा है ना उसको उठाते चलो, उसमें अगर कुछ नीचा ऊंचा हुआ तो फिर उनकी बहुत भारी, बाकी जो हो गया वो तो हो गया, वो तो अन जाना ही नहीं था न। अब कहते हैं जानते अगर कुछ करते हो तो उनकी सजा भारी है, इसलिए बाप कहते हैं उस भारी सजाओं से बचते और अपना जो कुछ है पिछला खाता है सबको अपना जगत करते पुरुषार्थ करते रहे, रोशनी है नहीं बुद्धि में, सब क्या करना है क्या नहीं करना है ये अभी रोशनी है। अच्छा तो सब राजी खुशी में है, उसका मतलब है राजी भी हो और खुश भी हो, बहुत अच्छा है। अगर बाप से ऐसा अधिकार लेने में हाँ पूरे मस्त हो और चलते रहते हो तो बाकी क्या चाहिए, और यही टाइम है यही वक्त है, ये भी ख्याल रखना है कि लेना अभी है, फिर लेने का चांस नहीं है, समय यही है यही जीवन है, इसीलिए इस जीवन की जितनी कमाई कर सके ये कमाई अविनाशी उतनी करते चले, फिर ऐसा समय भी नहीं मिलेगा और देने वाला भी नहीं होगा, देने वाला तो अभी है ना, लेकिन अभी है बैठा है और अभी उनका कोर्स चल रहा है पूरा नहीं हुआ है, इसलिए बाप कहते हैं जहाँ तक मैं हूँ कम से कम वहाँ तक मैं जो फरमान करता हूँ उसकी पालना तो करते चलो, कोई भारी बात थोड़ी है मुश्किल थोड़ी है, इसीलिए कहते हैं एक ही जन्म है, जानता हूँ तुम बहुत जन्म तो आपस में आत्मा आत्माओं के प्रति देते आए, अब मैं एक जन्म तुम्हारा सभी ये अंतिम पिछाड़ी का अभी का ये तुम्हारा लेता हूँ कि अभी मेरे साथ अथवा मेरे फरमान पर चलो, तो क्या ये थोड़ा सा भी छोटा सा जन्म मेरे हवाले नहीं करते हो, क्योंकि छोटा क्यों कहते हैं मौत है साहब, अब तो छोटे का बड़े का बूढ़े का सब किया छोटा ही जन्म है ना, अब ऐसे ख्याल नहीं करना है कि बड़े होंगे ये होगा ये होगा ये करूँगा, नहीं अभी बाप कहते हैं ये अंतिम जन्म है, इसीलिए बस उसी को अपना देकर कर करके और अपना पुरुषार्थ करो, तो ऐसे पुरुषार्थ को करते और अपना कल्याण करते आगे बढ़ो, जबकि अभी कल्याणकारी बाप मिला है, जानते हो ना इसी तरह से मुझसे तो नहीं हो ना, साधारण तन में आए हुए बाप को न जान कर करके मुझसे तो नहीं हो ना, जानते हो ना अच्छी तरह से समझ में आता है ना वो ही है ना, हाँ फर्क तो नहीं है ना, अच्छा इसीलिए वो ही है वो ही, कई बार देखे हैं याद नहीं आता है देखा है, हाँ कई बार देखे हैं हम ऐसे ही बाप से मिले हैं और ऐसा ही बाप से हक लिया है, और कोई इसका तरीका है नहीं, सोचो ही मत क्यों सोचते हो, ये तो तुम लोगों को बाप कहते हैं कि दूसरों ने बैठ कर करके ऐसी ऐसी बातें सुनाई है इसीलिए मूंझते हो, लेकिन ये भी सारे शास्त्रों में है, जिन्होंने सुनाया उन्होंने ये भी सुनाया है कि
कि यहाँ आता है तो बड़ा साधारण तन में, आता है तो बड़ा गुप्त वेश में, लेकिन गुप्त क्या होता है? नहीं तो गुप्त का मतलब ही क्या है? अगर कोई आंखों से देखने वाली होती तो गुप्त भी क्यों कहते? अगर कोई प्रख्यात कोई ऐसी चीज होती जो जल्दी से जानने वाली होती तो उसको गुप्त ही क्यों कहते? तो जरूर कोई ऐसी गुंजाइश है जिसको तो गुप्त शब्द भी दिया है ना। गुप्त का भी तो महत्व है ना, गुप्त दान, गुप्त गुप्त का क्यों रखते हैं? यही तो है क्योंकि वो आए हैं गुप्त, तो गुप्त और क्या हो सकता है? बताइए ना, देखो आया ना गुप्त,